सो गाइज ये रहा हमारा मौत का फरमान। तो वैसे ये क्या एक्टिंग कर रहा हूँ ना मैं वैसे। खाई के पीस, 2 पीस, एक लेग पीस। सो हेलो जी गाइज, वेलकम बैक अगेन विद द न्यू ब्लॉग। आई होप आप सभी लोगों का दिन अच्छा जा रहा होगा। आप मुझे मिस कर रहे थे ना? नहीं। कर रहे थे मिस। तो चलो फिर से आ गया है तुम्हारा वापस। और आज हम अपने बाइक की सर्विस करवाने वाले हैं और दुनिया का सबसे, मैं मतलब क्या बोलता है उसको यार, दुनिया का सबसे मुश्किल और दर्दनाक काम करने जा रहा हूँ। वैसे थंबनेल से तो आप समझ ही गए होंगे मैं क्या करने जा रहा हूँ। तो हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। फटाफट से चलते हैं, पहले बाइक की सर्विस कराते हैं, फिर सीधा आपको दिखाते हैं कि कैसे मौत को छू के टक से वापस आ सकता। हवा ਨੂੰ ਚੀਰਦਾ ਜਾਵੇ ਲੱਗੇ ਬਾਸ ਦੀ ਚੁੰਝਾ ਹਟ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜੱਟ ਨਹੀਂ ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਇਫ ਦੇ ਕੋਟ ਗੈਸੋਲੀਨਾ ਫੁੱਲਾ ਟੈਂਕੀ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ। सो फाइनली गाइस अभी पहुंच गया था मैं और साथ पे ऑटो स्टैंड पे। तो ऑटो सर्विस सेंटर पे अपनी सर्विस हो गई स्टार्ट। वो बैठे अपने मुकेश भाई, एक बाइक वो कर रहे हैं, एक बाइक को यहाँ पे लगा दिया सर्विस के लिए। तो अपनी बाइक ओपन हो रही है धीरे धीरे करके। अभी आगे नोटिस करते जाइए कैसे कैसे बाइक सर्विस होती है, धीरे धीरे सारे आपको दिख जाएगा इसमें। इन्होंने कर दिया फिल्टर ओपन, इतना इंजन ऑयल निकला इस बाइक में से, बस इतना ही निकलता होता है नॉर्मली। कोई सेंस है इस बात की? ਲੱਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਾਰੇ ਚੜੇ ਸਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰੇ ਜਾਂਦੀ ਉੱਡ ਕੀ ਫਰਾਰੀ ਲੱਗੇ। ਲੱਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਾਰੇ ਚੜੇ ਸਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰੇ ਜਾਂਦੀ ਉੱਡ ਕੀ ਫਰਾਰੀ ਲੱਗੇ। V12 ਇੰਜਣ ਦੇ ਗੁੰਝੇ ਲਲਕਾਰ ਨੇ, ਲਰਨ ਦੀ ਸੈਨਾ ਨਾਲੋਂ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਨੇ। 3 ਡਿਗਰੀ ਆ ਹਾਈਵੇ ਤੇ ਉੱਡਣੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਇੰਜਣ ਲਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਬਾਪ ਲਜ਼ਾਰ ਨੇ। ਰੌਲਾ ਸੁਣਕਾਰ ਦਾ ਨੀ ਸੀਨੇ ਉੱਡੀ ਡਾਰਦਾ ਨੀ ਟੈਰਾਂ ਦੇ ਗਰੋੜੇ ਉੱਤੇ ਛੱਡੀ। ਲੱਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਾਰੇ ਚੜੇ ਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੇ ਪਾਰੇ ਜਾਂਦੀ ਉੱਡ ਕੇ ਫਰਾਰੀ। ਲੱਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਾਰੇ ਚੜੇ ਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੇ ਪਾਰੇ ਜਾਂਦੀ ਉੱਡ ਕੇ ਫਰਾਰੀ ਲੱਗੇ। ਲੱਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਾਰੇ ਚੜੇ ਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੇ ਪਾਰੇ ਜਾਂਦੀ ਉੱਡ ਕੇ ਫਰਾਰੀ ਲੱਗੇ। ਸਾਠਿਆਂ ਮਜੀ ਵਾਲੀ ਅੜ ਬੱਲਾ ਲੈਮਨੀ ਪੌਪ ਕਰ ਲੱਗਦੀ ਨਾ ਦੁਨੀਆ ਜਮਨੀ। ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ ਚੱਕਾ ਯਾਰਾਂ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਜਦਾਂ तो गाइस अभी जो है सर्विस हो गई है डन एकदम बढ़िया वाली। और बाइक हमारी जो पूरी मक्खर की तरह बह रही है रस्तों पे, जैसे बर्फ़ पे फिसल नहीं रहे होते हैं मस्त बढ़िया करके, वैसे चल रही है अपनी बाइक पूरी। और सर्विस कराने के बाद तो पता नहीं बाइक ऐसे हो जाती है, उसकी लाइफ बढ़ जाती है। तो वैसे पहले मेरा जो पिछले का काम भी करवा लिया था मैंने, तो अभी जो है इसलिए 500 किलोमीटर के बाद सर्विस करवाई है। धीरे धीरे करके अब जो आगे किलोमीटर्स बढ़ते जाते हैं, फिर उसके बाद सर्विस करवाते होते हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ घर पे और ये अपनी बाइक मस्त चल रही है एकदम बढ़िया वाली। घर पे चलते हैं और घर पे चलने के बाद जो हमारा मेन मोटिव है आज का, वो करते हैं फटाफट से जाके। फाइनली गाइस अभी जो टाइम आ चुका है जिस पे हम जो है मौत का सामना करेंगे अभी, क्योंकि मेरे जो है बालों की ग्रोथ जो है बहुत ज़्यादा हो गई है पिछली बार से। तो इस बार मैं इसीलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस वीडियो के बाद शायद से आगे यूट्यूब पे आपको कंटिन्यू दिखूँ ना दिखूँ। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। ये तो वक्त ही बताएगा आने वाला जो अभी होने वाला है। तो चलो पहले आपको मैं अपने बालों की ग्रोथ दिखा देता हूँ। बहुत ज़्यादा गंदे हैं, आपको देख के डर लग जाएगा। तो कृपया अपनी जिम्मेवारी पर ये वीडियो देखें, हमारी जिम्मेवारी नहीं है अगर आपको ये देख के कुछ हो गया तो। ये देखिए, ये है हमारे बालों की ग्रोथ। अभी हम स्टार्ट करते हैं। अभी इन महारानी जी का जो है क्या कहते हैं उनको, लालीपोती चल रहा है, लालीपोती हो जाने दो, इसलिए तब तक हम विराजमान हो रहे हैं। सो गाइस ये रहा हमारा मौत का फरमान जो आप देख सकते हैं, क्योंकि इनसे तो निकाला नहीं जा रहा। तो मेरे को अपनी मौत की तैयारी करने के लिए मेरे को पहले खुद ही करना पड़ रहा है। देखो सब कुछ इस हमने क्या करना होता है, देखो ये होती है हनी वैक्स, ठीक है। तो हमने ये होती है वैक्स, देखो ये, तो हमने इसको जो है ये जो ये गर्म करने की मशीन है, इसे पता नहीं मेरे को क्या बोलते हैं। तो इस वाले को हमने इसको ऐसे इसके अंदर डालना होता है, तो ये गर्म करी जाती है, इसमें डाल के ये गर्म होती है। फिर इस पे जो इसको पूरा मेल्ट हो जाती है। अभी तो जमी हुई है ना, तो मेल्ट हो जाएगी। फिर मेल्ट होने के बाद आपकी चमड़ी पर इसको रखाया जाता है। तो आपकी चमड़ी पर लगने के बाद इससे आपकी चमड़ी उधेड़ी जाती है। ये क्या बात करता है यार। ठीक है जी, तो चलो अभी हम पहले ये मौत के फरमान की तैयारी करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं वैक्सिंग करते हुए। सो गाइस अभी जो है अपना ये मौत को छूने वाला काम जो है स्टार्ट हो चुका है। और सबसे पहले जो है पाउडर लगा रहे हैं। इस पाउडर लगाने से क्या होता है?
शांत लगाने से बाल थोड़े इजली निकल जाते हैं। थोड़ा लाउड बोलो, वहाँ पे आवाज भी जानी चाहिए थोड़ा हमें। इजली निकल जाते हैं भाई, इतना हाँ। पेन नहीं होता। अच्छा, तो इतना ज्यादा पाउडर बताओ, इतना तो गोरा तो तुमने मुझे पाउडर से कर दिया। मैं तो सोच रहा था वैक्सिंग से गोरा होऊंगा यार मैं। अच्छा। क्या करें अब। वैक्सिंग से गोरे हो जाते हैं वैसे। हाँ। लड़की पड़ जाएगी। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं सुके थोड़ा सा ना धीरे धीरे करना है, जिस थोड़ा दर्द कम प्लीज। ओ ठीक है। इसको हम ऐसे स्प्रेड करेंगे। हाँ गरम गरम हुई है। बहुत गर्म है। हाँ, तो गाइस ये जो ना वैक्स जो बहुत ज्यादा गर्म होती है, तो हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। जब गर्म होती है तो सर फिर आपको पता ही है कैसा होगा। हसदे चेहरिਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। या फिर ये कांटे वाला है तो। नहीं तो क्या भाई, ये ऐसे रहेगा ना, तो ये ऐसे उठा लोगे ना, तो तुम इसको ऐसे स्प्रेड कर लोगे। बताओ, वैक्सिंग करने वाले को हमें सिखाना पड़ रहा है। तो हम कौन सा, हमें कौन सा आता है? तो वैक्सिंग करनी नहीं आती है? नहीं आती है। जान से मत मार दियो मेरे को, अभी मेरी शादी भी नहीं हुई है। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। गर्म लगेगा तो बताना। ओके। गर्म है? नहीं, इतना गर्म नहीं लग रहा, पाउडर लगाया हमारा तो। बहुत गर्म है, बहुत गर्म है, बहुत गर्म है। गर्म है? लगाऊंगी ना। One, 2, 3, go. गाइस मैं मर गया गाइस, सच में मर गया गाइस मैं। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है, वाह क्या एक्टिंग कर। सो गाइस अभी फाइनली जो है अपनी थोड़ी सी वैक्सिंग हो गई है, जैसे कि आपने देखा है। तो मैं दिखाता हूँ आपको टांगे अपनी, ये देखो मस्त। अरे वाह, जितने पोर्शन में निकली ना, देखो एकदम मस्त गोरी गोरी टांगे दिख रही हैं। यहाँ से ये भालू वाले बाल, यहाँ से ये चिकनी चिकनी खाल। क्या बात है, क्या राइमिंग कर दी मैंने। वाह, मैं तो शायर बन गया मैडम, मैं तो शायर बन गया हूँ। बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। ये अच्छा है ना गाइस, मस्त आराम से वैक्सिंग कंप्लीट होने के बाद आराम से आपको हाथों से मालिश मिलती है एकदम। और वैक्सिंग काफ़ी अच्छी करी है, देखो पूरे बाल एकदम चिकने चिकने साफ हो चुके हैं। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो आप इसका मतलब आप समझ चुके हो कि मैं अभी जिंदा हूँ। एक टांग पूरी कंप्लीट करवाने के बाद तो अभी आगे भी देखते रहिए, अभी दूसरी टांग हमारी पेंडिंग है, तो दूसरे लेग भी पूरी हो जाती है, फिर हम मिलते हैं हम लोग। देख रोडे उत्ते छड्डी लट्टां लगदियां तारे चढ़े सरानों ने पारे जांदी उड्डदी फरारी लगे स्पेस। लट्टां लगदियां तारे चढ़े सरानों ने पारे जांदी उड्डदी फरारी लगे स्पेस। लट्टां लगदियां तारे चढ़े सरानों ने पारे जांदी उड्डदी फरारी लगे स्पेस। साथियों में सो गाइस फाइनली अभी जो अपनी वैक्सिंग हो चुकी है कंप्लीट। और अगर फिर दोबारा से मैं ये कहूँगा कि अगर आप यहाँ तक वीडियो देख पाए हो तो इसका मतलब मैं जिंदा हूँ, आपको यूट्यूब पे मैं कंटिन्यू मिलूंगा। तो वाह क्या खुशखबरी आप लोगों के लिए, तालियां। सो गाइस चलो अब वैक्सिंग हो गई कंप्लीट और आज का दिन हम एंजॉय करते हैं। अब मैं जाके स्नान करूंगा, फिर उसके बाद फिर मैं जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। अपना एंजॉय करूंगा। आप तो आज का व्लॉग जो यहीं पे हम एंड करते हैं। आई होप आपको व्लॉग पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच वाचिंग, लव यू ऑल, पीस पीस। तारे चढ़े सरानों ने पारे जांदी उड्डदी फरारी लगे स्पेस। लट्टां लगदियां